हेलो, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आप सबको प्रणाम। अनिल मिश्रा मेडिको में आप सबका स्वागत है। आज आपको हम एक हेल्थ टिप्स देंगे जो कि अभी विंटर सीज़न स्टार्ट हो रहा है। इस टाइम यदि आपको गले में खराश है, खांसी आ रही है, ठीक नहीं हो रहा है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान ना हो और आपको वीकनेस लग रही है तो गिलोय का जूस पी सकते हैं आप सुबह शाम 10-10 ml, या तो गांव में गुरुच के नाम से उसका पेड़ होता है, उसकी टहनी पत्ती काट के पानी में बॉयल करके आप सिप करके पिएं। और ज़्यादा खांसी आए तो नमक पानी और उसमें लौंग डाल के गार्गल कर सकते हैं। और गर्म पानी का सेवन करें खाना खाने के 1 घंटे बाद। और पानी बैठ कर पिएं, बाहर की चीज़ें न खाएं। और बच्चों को ध्यान रखें और मच्छर से भी बचाएं, डेंगू होने के चांसेस हैं। तो घर में देखें आसपास कहीं पानी इकट्ठा हो तो उसको साफ़ सफाई रखें, घर में ऑल आउट यूज़ करें और स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें। खांसी आ रही है तो खट्टा चीज़ न खाएं, ऑयली फूड न खाएं, बाहर की चीज़ें न खाएं, घर की चीज़ें खाएं। थैंक यू सो मच। हैव ए नाइस डे। थैंक यू।